क्या आपके घुटने में चटक है? कभी कोई सामान उठाने के लिए झुकते हो या फिर सीढ़ियां चढ़ते हो तो कभी क्रैकिंग साउंड या फिर पॉपिंग साउंड आती है? मेरे तो आती है। मेरे घुटनों में फ्रैक्चर तो नहीं या फिर मुझे अर्थराइटिस तो नहीं। हमारे जॉइंट्स के अंदर एक फ्लूइड होता है, सिनोवियल फ्लूइड। ये एक लुब्रिकेंट है जो हमारे जॉइंट्स के मूवमेंट को स्मूथ बनाता है। जब हम घुटने या फिर जॉइंट्स को मूव करते हैं तब इस फ्लूइड में प्रेशर चेंज होता है, जिससे छोटी छोटी बबल्स फॉर्म होती है, और जब ये बबल बर्स्ट होती है तभी पॉपिंग या फिर क्रैकिंग साउंड आता है। लेकिन अगर साउंड के साथ साथ पेन, स्टिफनेस या फिर स्वेलिंग है, देन इट माइट बी ड्यू टू कार्टिलेज वियर, जो अर्थराइटिस का अर्ली साइन है, या हड्डियों की टेंडन रबिंग भी हो सकती है। एक ऑर्थोपेडिस्ट को दिखाओ। अदरवाइज ऑकेजनल पॉपिंग इज नॉर्मल। नो पेन, नो स्ट्रेन, नो प्रॉब्लम। तुम जानते हो किसी को जिसके घुटने में पटाखे फूटते हो?